जब भी हम बाहर से खाना ऑर्डर करते हैं तो इस तरह के कंटेनर आते हैं और जिसको हम कच्चा समझ के डस्टबिन में फेंक देते हैं, लेकिन इससे आप अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। तो इसको अच्छे से वॉश करने के बाद इसको इक्वली कट कर देंगे, चारों तरफ से काट देंगे और इसको बीच की साइड से भी इधर से और इधर से भी आपको कट कर देना है। इसके बाद आपको एक कैंडल लेनी है और कैंडल लेने के बाद आपको ऐसे फोल्ड करते जाना है, पूरा अच्छे से टाइटली फोल्ड करना है। तो देखिए आपकी कैंडल बन के रेडी होगी। एक तो लग भी प्यारी रही है और इसको लगाने के बाद आप जब भी कैंडल को जलाएंगे तो ये लंबे टाइम तक जलेगी, क्योंकि मोम बाहर नहीं निकलेगी और लगने में भी प्यारी लग रही है। इसकी शेडो देखिए नीचे कितनी प्यारी आ रही है। तो अंधेरे में भी कई बार हमें जलानी पड़ती है, तो देखिए कितना अच्छा लुक आ रहा है। तो ट्राई ज़रूर कर सकते हैं।